क्या आपको भी अपनी बाइक पार्क करने के बाद उसमें से ऐसी-ऐसी आवाजें आती हैं? तो ये कोई मैकेनिकल इशू नहीं है एंड डोंट वरी, आपकी बाइक भी हॉन्टेड नहीं है। यहाँ पे साइंस सिर्फ अपना काम कर रही है। तो राइड के बाद आपका इंजन बहुत ज्यादा गर्म होता है। जब बाइक आप पार्क करते हैं तो पार्ट्स धीरे धीरे करके ठंडा होना शुरू करते हैं, मेटल पार्ट्स कॉन्ट्रैक्ट होना शुरू करते हैं और इसे हम थर्मल कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं। तो नेक्स्ट टाइम से आपके गाड़ी से अगर ऐसी कुछ आवाज आती है तो डोंट वरी, इट्स जस्ट नथिंग एंड इट्स नॉर्मल। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगती है और मेरी ये टिप्स अच्छी लगती हैं तो प्लीज लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब।